गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, मैं हूं डॉक्टर गिरिराज कुमावत और आज स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल में। आज अपन बात करेंगे रेस्पिरेटरी डिसऑर्डर्स के बारे में। अब सबसे पहले अपन बात करते हैं रेस्पिरेटरी डिसऑर्डर्स के बारे में। पता कैसे चलेगा, किस चलेगा? तो अपन सबसे पहले क्या होता है, किसी भी चीज़ में गड़बड़ हो तो उसके सिम्टम्स आते हैं। सिम्टम्स वो जो पेशेंट खुद बताता है। तो सबसे बड़ा सिम्टम्स आता है खांसी, कफ। जब भी रेस्पिरेटरी सिस्टम में कोई भी गड़बड़ होगी तो पेशेंट्स को मोस्ट कॉमन दो चार सिम्टम्स होते हैं वहाँ, तो उनमें से एक है कफ, खांसी। अब खांसी अपन ने देखा है दो तरह की होती है, वही सूखी खांसी, ड्राई कफ, या फिर गीली खांसी जिसमें बलगम साथ में आए। तो इसको अपन अंग्रेजी में या मेडिकल टर्मिनोलॉजी में बोलते हैं कि कफ विथ सिग्निफिकेंट एक्सपेक्टोरेशन और कफ विदाउट सिग्निफिकेंट एक्सपेक्टोरेशन। एक्सपेक्टोरेशन का मतलब बलगम, ये मेडिकल टर्मिनोलॉजी में भाषा है, इसका मतलब होता है बलगम। अब अपन बात करते हैं नॉन सिग्निफिकेंट एक्सपेक्टोरेशन, मतलब ड्राई कफ। वो कब होगा? जो अपना बलगम है वो 100 ml से कम आए उसका वॉल्यूम पूरे दिन के अंदर, और वो सफ़ेद कलर का हो, उसमें से कोई बदबू ना आए, कोई उसमें खून वगैरह ना दिखे, तो वो नॉन सिग्निफिकेंट एक्सपेक्टोरेशन के अंदर आता है। अब अपन बात करते हैं सिग्निफिकेंट एक्सपेक्टोरेशन के अंदर। सिग्निफिकेंट एक्सपेक्टोरेशन मतलब बलगम अच्छा खासा आ रहा है, 100 ml से ज़्यादा बलगम आ रहा है, साथ में उसमें हेमोप्टेसिस प्रेजेंट हो, मतलब ब्लड के स्टेन्स प्रेजेंट हो, साथ में उसमें बदबू आए और वो येलो और ग्रीन कलर का आए, तो वो है सिग्निफिकेंट एक्सपेक्टोरेशन। अब इस एक्सपेक्टोरेशन से कलर इसके सिग्निफिकेंट है या नॉन सिग्निफिकेंट है, उससे अपन डायग्नोसिस बना सकते हैं। ये आम जनता के लिए नहीं है, ये थोड़ा सा मेडिकल स्टूडेंट्स के लिए भी मैं बताना चाहूँगा यहाँ पे। जो सिग्निफिकेंट एक्सपेक्टोरेशन है वो बताता है ब्रोंकेक्टिस के बारे में, वो बताता है कोई इन्फेक्शन हो रखा हो, भारी इन्फेक्शन हो, उसके बारे में बताता है। साथ में नॉन सिग्निफिकेंट एक्सपेक्टोरेशन वो बताता है कोई प्लूरल इन्फेक्शन वगैरह हो, या फिर इंटरस्टिशियल लंग डिजीज वगैरह हो, मतलब कि जो इंटरस्टिशियम होता है उसके अंदर लंग डिजीज के अंदर कोई हो, तो वो नॉन सिग्निफिकेंट एक्सपेक्टोरेशन में आता है। साथ में नॉन सिग्निफिकेंट एक्सपेक्टोरेशन मोस्ट कॉमन अपन को पता है अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन होता है, वो भी नॉन सिग्निफिकेंट एक्सपेक्टोरेशन में आता है। और सिग्निफिकेंट एक्सपेक्टोरेशन आता है पेरेन्काइमल डिजीज के अंदर, जैसे कि न्यूमोनिया हो गया, कोई कंसोलिडेशन हो गया, तो ये उसके अंदर आता है। फिर अपन सबसे पहले बात करते हैं, ये अपन ने पढ़ लिया फर्स्ट सिम्टम, कफ। कफ के लिए पढ़ लिया अपन ने। अब दूसरा अपन सिम्टम्स पढ़ते हैं, जो सबसे मोस्ट कॉमन इमरजेंसी के अंदर जो सिम्टम आता है वो आता है ब्रेथलेसनेस, जो कि मोस्ट कॉमन डेंजरस सिम्टम होता है किसका? अपन बोलते हैं रेस्पिरेटरी सिस्टम डिसऑर्डर्स का। अब ब्रेथलेसनेस जरूरी नहीं है कि सांस वाले यंत्र के अंदर ही गड़बड़ हो तभी अपन को सांस लेने में तकलीफ आए। ये इसके साथ साथ दूसरा इसका डिफरेंशियल डायग्नोसिस होता है, कार्डियक कॉजेज की वजह से भी अपन को ब्रेथलेसनेस आ सकता है। तो अपन को कैसे पता चलेगा कि भैया ये हार्ट की बीमारी है या फेफड़ों की बीमारी है? हार्ट और फेफड़ों की बीमारी में डायग्नोस करने के लिए, डिफरेंशिएट करने के लिए अपन क्या करेंगे, कुछ एक चीज़ें नोटिस करेंगे। कभी भी अगर सांस लेने में तकलीफ है आपको और वो तकलीफ एग्जर्शन से इंक्रीज हो रही है, एग्जर्शन का मतलब चलने फिरने से इंक्रीज हो रही है, थोड़ा काम करने से वो दिक्कत इंक्रीज हो रही है, तो मोस्ट कॉमनली वो अपन हार्ट की तरफ जाएंगे। साथ में वो एसोसिएटेड होगी घबराहट के साथ में, हार्ट की जो सांस लेने में दिक्कत आएगी वो घबराहट के साथ में होगी, दिक्कत पाल्पिटेशंस के साथ में। वो एक पेशेंट बताएगा कि मेरी घबराहट हो रही है, मेरे पैरों में सूजन आ रखी है, और डॉक्टर अगर चेक करेगा तो ऑन ऑस्कल्टेशन इंस्पायरेटरी क्रेपिटेशंस प्रेजेंट होते हैं। और साथ में अपन अगर परफ मतलब कि कंफर्मेटरी डायग्नोसिस कराए तो आप बीएनपी करवा लो, ब्रेन नेट्रियोटेटिक पेप्टाइड बढ़ा लो, वो इंक्रीज होता हुआ अच्छे से 1000 के ज़्यादा इंक्रीज होगा, तो अपन को कंफर्म हो जाएगा कि भाई हार्ट से रिलेटेड बीमारी है। पर अपन को डायग्नोसिस मान लो ये सब नहीं हो रहा है, अपन को रेस्पिरेटरी डिसऑर्डर्स के हिसाब से अपन को डायग्नोसिस देखना है, तो क्या क्या देखेंगे अपन? तो उसमें मोस्ट कॉमन यही है कि पेशेंट को सांस लेने में दिक्कत आएगी तो वो इसकी हिस्ट्री होगी कि पेशेंट अस्थमा का हो सकता है, पेशेंट स्मोकर हो सकता है ना, पेशेंट स्मोकर हो सकता है, अस्थमा का हो सकता है, तो क्या पता अस्थमा का पेशेंट हो या उसका कोई एक्सेबरेट हो गया हो, इन्फेक्शन हो गया हो, तो उसकी वजह से सांस लेने में तकलीफ हो, तो उसके साथ में हिस्ट्री ये आएगी। और जो हार्ट वाली पेशेंट है उसके अंदर हिस्ट्री स्मोकिंग की आएगी, ओबेस पर्सन होगा, डायबिटिक होगी, उसकी हाइपरटेंशन होगी, तो वो सब कुछ उस तरफ आएगा। अब अपन बात करते हैं रेस्पिरेटरी डिसऑर्डर्स के अंदर एसोसिएटेड सिम्टम्स और कौन कौन से हो सकते हैं। हिमोप्टासिस हो सकता है, मतलब कि बलगम के अंदर खून आ सकता है, बलगम सिग्निफिकेंट एक्सपेक्टोरेशन हो सकता है। तो ये सब अपन दो तरह से डिवाइड कर चुके हैं कि भाई हार्ट वाले अलग और रेस्पिरेटरी डिसऑर्डर वाले अलग, ये दो सिम्टम हो गए।
फिर अपन बात करते हैं कि चलो भाई किसी के सांस लेने में तकलीफ भी आ रही है, खांसी भी आ रही है, अपन ने डायग्नोसिस बना लिया कि भाई पेशेंट के रेस्पिरेटरी डिसऑर्डर ही है, कि भाई खांसी भी आ रही है, और अपन ने ऑस्कल्टेट डॉक्टर से ऑस्कल्टेट कर लिया और उसकी एक्सपायरेटरी वीज प्रेजेंट आ रही है ना। तो सब कुछ अपन ने मान लो डायग्नोसिस कर लिया अपन ने मेडिकल साइन एंड सिम्टम्स के हिसाब से, रेस्पिरेटरी के हिसाब से। अब क्या बीमारी है उसका अपन पता चलेंगे। दो तरह के इन्वेस्टिगेशंस अपन करवाते हैं। एक तो होता है स्ट्रक्चरल, जो कोई स्ट्रक्चर चेंज हुआ है, जो रेडियोलॉजिकली अपन चेक करते हैं कि स्ट्रक्चर में क्या चेंज आया है। दूसरा होता है फंक्शन, फंक्शन कैसे चेंज हुआ। तो अपन जो रेडियोलॉजिकली जो चेक करते हैं वो थोड़ा सा उसका क्या है, फायदा मिलता है अपन को कि वो इजीली डॉक्यूमेंटेड हो जाता है, कि मतलब जब कोई बीमारी हो गई तो उस टाइम पर ये हुआ था, वो डॉक्यूमेंटेशन के रूप में अपने पास रहेगा। तो अपन अगर फ्यूचर में कभी बीमारी होती है तो वो डॉक्यूमेंट्स अपन डॉक्टर के पास लेके चले जाएंगे, तो डॉक्टर को एक हिस्ट्री का आइडिया रह जाता है। इसलिए उसका एक अच्छा ये फायदा है रेडियोलॉजिकल का। इसलिए डॉक्टर कभी भी खांसी या फेफड़ों में सांस लेने में तकलीफ आती है तो डॉक्टर एक्सरे लिख देता है, सिंपल। और अगर एक्सरे में भी नहीं दिखता है तो फिर क्या लिखता है, HRCT लिख देता है, जो आजकल अपन कोरोना में कई लोगों ने करवाया होगा। CVT स्कोर के बारे में भी सब आजकल सब जब जान ही गए होंगे HRCT का मतलब। हाँ, HRCT करवा सकते हैं या फिर CTPA करा सकते हैं। तो सब ये रेडियोलॉजिकल अपन देख पाते हैं कि स्ट्रक्चरली क्या चेंज आया है पेशेंट के फेफड़ों में। तो ये अपन रेडियोलॉजिकली। अब फंक्शनल रूप से अपन क्या क्या देख सकते हैं कि उसके लिए होता है पल्मोनरी फंक्शन टेस्ट। पल्मोनरी फंक्शन टेस्ट वो कैसे होता है साहब। अब पल्मोनरी फंक्शन टेस्ट के अंदर अपन देखते हैं इसमें टिफेन्यूज इंडेक्स होता है, मतलब कि FEV1 अपन FVC, ये टिफेन्यूज इंडेक्स। अपन बात करते हैं फंक्शनल टेस्टिंग की। फंक्शनल टेस्टिंग में अपन दो तरह की चीज देखते हैं, तो पल्मोनरी फंक्शन टेस्ट से पता चल जाता है, या फिर कराते हैं ABG। ABG से अपन पता चल जाता है कि भाई कौन सा हाइपोवेंटिलेशन सिंड्रोम है, या रेस्पिरेटरी एल्कोसिस है, एसिडोसिस है, मेटाबॉलिक, सारे मतलब सब कुछ आयंस गैसेस के बारे में सब कुछ अपन ABG के अंदर पता चल जाएगा। एक तो ये फंक्शनल अपन डायग्नोसिस कर सकते हैं फंक्शनली की दिक्कत क्या है। दूसरा अपन कर सकते हैं एक पल्मोनरी फंक्शन टेस्ट होता है जो कि स्पायरोमेट्री, आपने देखा होगा कि एक वो आता है स्पायरोमीटर लेके सांस बुलाता है, वो सारे वॉल्यूम्स नाप लेता है ना। टाइडल वॉल्यूम कितनी है, FEV1 क्या है, FPC क्या है, इसके हिसाब से पता चल जाता है। तो उसमें एक स्पेसिफिक एक रेशियो होता है टिफेन्यूज इंडेक्स, वो होता है FEV1 अपॉन FVC। ठीक है, ये रेशियो नॉर्मली नॉर्मल पर्सन के अंदर होता है 0.70 टू 0.85। अब इस स्पायरोमेट्री के टिफेन्यू इंडेक्स से अपन डिफाइन करते हैं कि क्या पैथोलॉजी हो सकती है रेस्पिरेटरी डिसऑर्डर्स की। अब रेस्पिरेटरी डिसऑर्डर्स की नॉर्मली तीन तरह की पैथोलॉजीज हो सकती है, या तो ऑब्स्ट्रक्शन हो, ऑब्स्ट्रक्टिव लंग डिजीज हो, या अपने रेस्ट्रिक्टिव लंग डिजीज हो, या फिर कोई इंटरस्टिशियल लंग डिजीज वगैरह हो। तो अपन बात कर रहे थे कि FEV1 अपॉन FVC जो टिफेन्यूज इंडेक्स है, अगर 0.7 से कम आता है तो उसके अंदर जनरली कौन कौन सी डिजीज होगी, ऑब्स्ट्रक्टिव डिजीज होगी। इसके डिफरेंशियल डायग्नोसिस अपन को पता है, अस्थमा हो सकता है या क्रॉनिक ऑब्स्ट्रक्टिव लंग डिजीज हो सकती है। अब इन दोनों को बीच में डिफ्रेंशिएट कैसे करेंगे, तो अपन क्या करते हैं, जो FEV1 होता है उसको चेक करते हैं पोस्ट साल्बुटामोल, मतलब कि साल्बुटामोल देंगे पेशेंट को, 10 मिनट बाद में चेक करेंगे कि FEV1 की वैल्यू इंक्रीज होती है डिक्रीज। अगर FEV1 की वैल्यू इंक्रीज हो जाती है 12% से ज़्यादा, तो इसका मतलब एक्सीलेंट ब्रोंको रिवर्सिबिलिटी, तो यहाँ पर डायग्नोसिस बन गया है अस्थमा। और अगर पोस्ट साल्बुटामोल 10 मिनट के बाद में FEV1 इंक्रीज होता है परंतु वो 12% से कम होता है, तो ये हो गया पार्शियल ब्रोंको रिवर्सिबिलिटी, तो इसका डायग्नोसिस बन गया है COLD, मतलब क्रॉनिक ऑब्स्ट्रक्टिव लंग डिजीज। ठीक है, फिर अपन बात करते हैं जो मेजर डिजीज जो जनरली रेस्पिरेटरी डिजीज होती है वो 80 to 85% ऑब्स्ट्रक्टिव लंग डिजीज ही होती है। फिर टिफिन्यूज इंडेक्स देखते हैं कि 0.7 से लेकर 0.85 ही आ रहा है, नॉर्मल आ रहा है टिफिन्यूज इंडेक्स। फिर यहाँ पर दूसरा पैरामीटर अपन यूज करते हैं, क्योंकि ये हो सकती है रेस्ट्रिक्टिव लंग डिजीज। रेस्ट्रिक्शन, रेस्ट्रिक्शन मतलब सांस लेने में बाहर से रेस्ट्रिक्ट कर रहा है या कोई अंदर से रेस्ट्रिक्ट कर रहा है। तो ये दो तरह के हो सकते हैं रेस्ट्रिक्शन, या तो अंदर वाला या बाहर वाला, इंट्रापेरेन्काइमल या एक्स्ट्रा पेरेन्काइमल, पेरेन्काइमल और एक्स्ट्रा पेरेन्काइमल। अब इनको अपन कैसे डिफ्रेंशिएट करें, यहाँ पर एक नया पैरामीटर आता है DLCO, डिफ्यूज लंग कैपेसिटी ऑफ कार्बन मोनोऑक्साइड। तो डिफ्यूज लंग कैपेसिटी ऑफ कार्बन मोनोऑक्साइड अगर डिक्रीज हो जाए तो इसका मतलब वो डिजीज कौन सी हो गई, इंटरस्टिशियल लंग डिजीज या पेरेन्काइमल डिसऑर्डर्स हो गए। अगर डिफ्यूज लंग कैपेसिटी ऑफ कार्बन मोनोऑक्साइड इंक्रीज हो जाए, जिसमें डिफ्यूज इंडेक्स नॉर्मल है, तो वो डिजीज हो गई एक्स्ट्रा पेरेन्काइमल डिसऑर्डर्स। एक्स्ट्रा पेरेन्काइमल क्या क्या हो सकता है कि भाई चेस्ट वाल में डिफेक्ट हो गया, उसको उसके अंदर
डिफेक्ट हो सकता है, या पीठ में डिफेक्ट हो सकता है, काइफोस्कोलियोसिस हो गया। ये सब डिसऑर्डर्स हो गए। फिर अपन बात करते हैं, एक स्पेसिफिक डिजीज आती है जिसको बोलते हैं आइसोलेटेड डिफ्यूजन डिसऑर्डर, जो 1 से 5% डिजीज ही होती है जैसे रेस्पिरेटरी डिजीज में। इसमें भी टिफिन्यूज इंडेक्स तो नॉर्मल रहेगा, पर डिफ्यूज लंग कैपेसिटी ऑफ कार्बन मोनोऑक्साइड वो बहुत ज़्यादा कम हो जाएगा। और इसका मोस्ट कॉमन एग्जाम्पल है पल्मोनरी आर्टेरियल हाइपरटेंशन। तो ये सब अपन ने आज डायग्नोसिस देखा, सिंपल मेडिकली, सिम्टोमेटिकली, साइनी के हिसाब से, कि कैसे कैसे डायग्नोसिस बनाते हैं अपन रेस्पिरेटरी सिस्टम डिसऑर्डर्स के अंदर। फिर अपन डायग्नोसिस बनाएंगे एवीजी के हिसाब से, वो अपन अगली वीडियो में एवीजी डिस्कस करेंगे कि एवीजी का प्रोसीजर के अंदर ब्लड सैंपल कैसे लेते हैं, उसकी फाइंडिंग्स को अपन कैसे देखते हैं, उसके अंदर कौन सी गैसेस की कमी से कौन सी बीमारी होती है, कौन सी आयन की कमी से कौन सी बीमारी होती है, कौन सी आयन की ज़्यादा से कौन सी बीमारी होती है, उनका ट्रीटमेंट कैसा होता है, ये सब कुछ अपन अगली वीडियो में देखें। आज के लिए धन्यवाद।